भेड़ों की पूंछें क्यों काटी जाती हैं? भेड़ पर बहुत सारी ऊन होती है, साथ में उसकी पूंछ भी बहुत लंबी होती है। अक्सर ये पूंछें बहुत ज्यादा गंदी हो जाती हैं गोबर की वजह से और पेशाब की वजह से, जिसमें वहां पर पैरासाइट बनना स्टार्ट हो जाते हैं और वो जानवर के लिए नुकसानदायक होते हैं। इसके साथ साथ ये मेटिंग में भी मुश्किल पैदा करती हैं, इसलिए छोटी उम्र में ही भेड़ों की पूंछें काट दी जाती हैं। ये अमल भेड़ों को एनेस्थीसिया देकर किया जाता है, जिससे उन्हें दर्द नहीं होती। और दूसरी बात, ये कोई जुल्म नहीं है, बल्कि उनके साथ एक किस्म का रिलीफ है जो उनको पैरासाइट्स और बहुत सारी गंदगी से बचाता है।